यानिंग या हम इसको जमाई लेना उर्दू में बताते हैं, ये एक साइमल्टेनियस और इनवॉलंटरी एक्ट होता है। इसमें हम इनहेलेशन ऑफ कोल्ड एयर लेते हैं और इसमें स्ट्रेचिंग हो जाती है मसल्स की, ओरल कैविटी की स्ट्रेचिंग हो जाती है। यानिंग से क्या होता है, ठंडी हवा अंदर लेने की आदमी कोशिश करता है। ये जब ज़्यादा ऑक्सीजन लंग्स में जाती है और वही समझो ब्रेन में चली जाती है, और इसको थर्मो रेगुलेटरी फंक्शन मेंटेन करने के लिए यानिंग ली जाती है। और इसके बाद एक्सहेलेशन होती है, जैसे इस तरीके से। दिस इज़ एन एक्ट ऑफ यानिंग। आप अक्सर देखेंगे यानिंग एक कंटेजियस होती है। क्लासरूम में अगर एक स्टूडेंट अगर यानिंग कर रहा होता है, अगर फेमिलियर लोग होते हैं तो दूसरे देखकर भी उसको यानिंग करना स्टार्ट करते हैं। कंटेजियस एक दूसरे को लाग वाली बीमारी बोलते हैं, लेकिन यानिंग एक मिरर इमेज जैसी होती है। एक को अगर यानिंग होगी, जमाई आएगी, तो दूसरे को भी जमाई आएगी, तो पूरी क्लास में तकरीबन यानिंग होती है। तो अक्सर तकरीबन यानिंग जो है 5 से 8 सेकंड्स तक रहती है। ख़ासकर यानिंग के टाइम पे ये एक हैबिट है कि इसको बड़े तरीके से इसमें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी हो सकता है, क्योंकि ये हैबिट रेक्टिफिकेशन हर एक का इंडिविजुअल लेवल पे करना चाहिए। जब भी यानिंग हो उस टाइम या तो एल्बो को बेंड कर लेना चाहिए, या इस तरीके से फेस के ऊपर कवर करके आप यानिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये मिरर इमेज है, दूसरे लोग कॉपी करेंगे, उनको भी ये यानिंग हो जाएगी। यानिंग या जमाई लेने के बाद एक शख्स अलर्ट हो जाता है। अक्सर तौर पे जो जमाई लेना या यानिंग जो है ये तकरीबन विंटर्स में ज़्यादा होता है, गर्मियों में तकरीबन कम होगा। ये सुबह के टाइम यानिंग ज़्यादा होती है और शाम के टाइम जब नींद के नज़दीक आते हैं उस टाइम यानिंग कम होती है। ओवरऑल 5 से 10 दफ़ा तक यानिंग दिन में हो सकती है। और एक्सेसिव यानिंग भी पॉसिबिलिटीज़ हैं, अगर किसी ने नींद ना की हो, टायर्डनेस होगा, या स्टडी करते करते फैटिग जब हो जाती है, या ओवरवर्क जब हो जाती है, खासे घंटों तक अगर कोई स्टूडेंट पढ़ता रहता है तो, या कोई भी एक्टिविटीज़ लॉन्ग टाइम तक लॉन्ग वर्किंग आवर्स करता है, या एंग्जाइटी है या डिप्रेशन जैसे होती है, लैक ऑफ स्लीप जब होती है, इन लोगों को यानिंग तकरीबन ज़्यादा आ सकती है। यानिंग होने के बाद आपका माइंड जो है अलर्ट हो जाता है और अपने एक्टिविटीज स्टार्ट कर सकते हैं। अक्सर आपने नोट किया होगा, आपको क्लास में टीचर्स भी कई दफ़ा बोला होगा, व्हाई आर यू यानिंग। तो टीचर को वैसे मालूम होना चाहिए तो यानिंग की रीज़न क्या है, या तो क्लास में अलर्टनेस नहीं है, समथिंग वहाँ पे फॉल्ट है। सो फॉल्ट इज़ विद द टीचर, इट मे नॉट बी द फॉल्ट विद द स्टूडेंट। सो देखना है, अगर टीचर बोलता है व्हाई आर यू यानिंग, तो उसका मतलब है टीचर की क्लास जो है अटेंटिव नहीं है। आप मेरा जो वीडियो देख रहे हो, अगर हो सकता है आपको भी यानिंग हो रही होगी, लेकिन आई एम श्योर ये यानिंग की नॉलेज आपको ज़्यादा होगी। मैं एक चीज़ बताऊंगा, जो पेट में बच्चा होता है उसको उसमें भी यानिंग डिटेक्ट हो जाती है, अल्ट्रासोनोग्राफी के थ्रू यानिंग कर रहा होता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा ऑक्सीजन अंदर इनहेल करने की कोशिश हो जाती है। तो इसमें मसल स्ट्रेच हो जाती है, आपकी छाती तन जाती है, आपका बॉडी बड़ी हो जाती है। जब यानिंग करते हैं तो पूरे मसल्स में स्ट्रेचिंग पैदा होती है। उसके बाद आप पूरा ऑक्सीजन टिश्यूज़ में चला जाता है, उसके बाद आप रिलीफ फील करते हो एंड मेंटल अलर्टनेस हो जाती है। फिर मैं बताऊंगा, जब भी आपको कहीं यानिंग हो, आप एकदम टर्न कर लो, उन स्टूडेंट्स से दूर टर्न कर लो, ताकि वो आपको देख के मिरर इमेज ना बना दें, उनको यानिंग हो जाए। या तो आप अपना हैंड करचीफ आप कवर कर लो या मुंह को कवर कर लो, ताकि दूसरे लोग आपका ये कॉपी ना करें और उनको भी यानिंग स्टार्ट ना हो जाए। ये एक फ़नी चीज़ भी है, ये बिल्कुल ठीक हो जाती है, इसमें कोई अनटोवर्ड कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस नहीं रहते हैं। जब आप नींद कर रहे होते हो उस टाइम यानिंग नहीं होती है। जब भी स्ट्रेस और फैटिग होती है उस टाइम कॉर्टिसोल लेवल ज़्यादा हो जाती हैं। तो देखा गया है कि कॉर्टिसोल इज़ ए ट्रिगरिंग फैक्टर फॉर यानिंग, बट नो डेफिनेट साइंटिफिक bases are there for this.
यार्निंग रिलेटेड टू द कॉर्टिसोल। जैसे मैंने बताया 5 से 10 दफ़ा तक एक शख्स यार्निंग करता है, लेकिन 100 टाइम्स तक भी यार्निंग हो सकती है, और डिपेंड करता है अंडरलाइंग फैक्टर्स हैं, टायर्डनेस है, फैटीग है, वो चीज़ें हैं। और यार्निंग एक मिरर इमेज की तरह होती है, और यार्निंग कंटेजियस उसी सूरत में है। अगर अगर अजनबी कोई शख्स यार्निंग कर रहा होगा, आप उसको देखेंगे, आप यार्न नहीं करोगे। लेकिन अगर आप अपने कोई रिलेटिव को, कोई रिश्तेदार को देखोगे या क्लास फेलो को देखोगे यार्न कर रहा है, तो नेचुरली आप भी यार्न करोगे। तो ये अजनबी लोगों से इतना ज़्यादा कंटेजियस नहीं है जितना क्लोज़ रिलेशन के साथ ये कंटेजियस है, या क्लोज़ फ्रेंड्स के साथ ये कंटेजियस होती है। फेमिलियर लोगों के साथ ये काफ़ी बंद के कंटेजियस हो सकती है यार्निंग। हाउ टू ओवरकम यार्निंग। आपका क्लास में यार्निंग ना हो, या अपने वर्क जहाँ पे आप काम कर रहे हो यार्निंग ना हो, उसका ट्रिक्स क्या है? एक तो आपका स्लीप पैटर्न नॉर्मल होना चाहिए, जो आइडियल आपका रिकमेंडेड स्लीप पैटर्न्स है, किस एज में, कितनी उम्र में कितना सोना चाहिए। और आप उसके अलावा अलर्टनेस रखनी है अपने आप में। हाइड्रेशन का स्टेटस ठीक रखना चाहिए, डिहाइड्रेशन कंडीशन में ज़्यादा होती है। चाय और कॉफ़ी वगैरह जो हैं ये ब्रेन स्टिमुलेंट्स होते हैं, इनके लेने से यार्निंग कम हो जाएगी। कुछ डिजीज़ हैं जिनकी रिकवरी में यार्निंग होती है, क्योंकि जो यार्निंग का सेंटर है मेडुला ऑब्लोंगेटा में होता है, रेस्पिरेटरी सेंटर्स वगैरह में होता है। तो जब उनका रिकवरी फेज़ हो रहा होता है, कहीं पोंटाइन हेमरेज होती है, हम वहाँ पे एक्सेसिव यार्निंग देखते हैं, तो दैट इज़ ए होपफुल साइन फॉर द रिकवरी ऑफ दैट पेशेंट। हाँ, आपको नींद का पैटर्न या जागने का पैटर्न तकरीबन बराबर रखना चाहिए, और ये कुछ लेज़ीनेस या ऐसी चीज़ें जो हैं उनको अंडरस्टैंड करना चाहिए। हाँ, कौन सी क्लास बोरिंग है, उस बोरिंग क्लास में शायद आपको यार्निंग ज़्यादा होगी। मुझे लगता है ये चीज़ें आपके लिए अंडरस्टूड हुई होंगी। विद सिमिलर वीडियोस और सिमिलर आइडियाज़ मैं आपसे और इंटरेक्ट करता रहूँगा, एंड विद मोर इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स एंड टॉपिक्स टू बी डिस्कस इन फ्यूचर इंशाल्लाह। मुझे उम्मीद है ये चीज़ें आपको इंटरेस्टिंग लगी होंगी, और आई एम श्योर टिल नेक्स्ट, खुदा हाफ़िज़।